Anya, everyone, Priya, everyone. Priya, I have got your homework. Priya, if you are listening to me, Priya, I have got your homework. Boys and girls, just wait. Those who have raised the hand for a minute, I'll tell you better. I have made a list. No, I have already written a list of the children who have submitted the homework. But still, class 7B, 13-14 students up till now have submitted the homework. And in class 7A, even in 7th year, only say 12 or 13 children have submitted the homework beta. What I advise you, if you are not submitting the homework on time, pull the button. Nowadays, you are at home, you get more time beta. So whenever you are free, I had given you homework long back. I am talking about the homework which I had already given you. But in spite of many reminders, but now I will discuss what is to be done. So expelling you from the class would be a good option. Fine. So Peter, do it. If you have not sent the homework, sometime it happens you send a mail and I don't get it. That's why I release the final list. In case, if you don't find your name there, Peter, you send me a mail again. Doesn't matter. Fine. But do it. Do it at the earliest. Try to send. Fine. And for the today's homework, I have already sent you the mail of lesson 3 and PDF of lesson 3. In the today's homework, I just given writing, but I'm just simply telling you that in today's homework, you will read the notes and you will read the PDF of lesson 3, which I have already sent you. Nothing else but lesson number 1 and 2, history, which I had already given. I advise you, Peter, to submit. Don't wait ki your name or ma'am will call or principal ma'am will call, then you submit. Please do it. It is for your good. Fine. It has already been, say, 10-15 days. So please do it, beta. Because lesson three question answer next week I'll be giving you. Not today. So beta, do it. It is for your good. So here now your class is almost over. If you are Anya.
Hello, good morning, children. All are on mute. Wait, let me unmute you all. Good morning, ma'am. I've put you all on mute. Fine, we have 34 students still. Chalo, good. Just let's wait for two more minutes so that others also join before we start. And first, as usual, I'll be taking your doubts from the previous class, and then we will be continuing with the other thing. Let's just wait for one more minute so that the students join in. Komalpreet, Kunal, okay. Manjot, Mansha, Arora, fine. Arthak is there. Mrinalika, Priya Tiwari. Shivraj, Shivin, Shivbanga, everybody is there. Okay. Maslava. Fine. So we have 37, 38 students. All right. Fine, bache. As for yesterday's work for the previous class, I just told you a brief about, actually we were able to take up the doubts only. Yes, Nitika. Wait, better. Yes, Nitika, what happened? And at the last class, I was not able to join the class. But then, whatever class notes I'll be sending, you just go through that. ठीक है? अभी doubts आएंगे तो उसमें आपके वाले कल वाले doubts भी थोड़े बहुत clear हो ही जाएंगे साथ में. ठीक है? Anyone else? Yes, Meenakshi. Meenakshi, unmute yourself. आपने बेटा अपनी साइड से म्यूट किया हुआ है शायद. Yes, Meenakshi. Tell me बेटा what again you have muted. Unmute करो पहले. Unmute करो. हाँ अब बोलो बेटा. But I think बेटा that's a problem from your side. Am I audible to everyone else? Give a thumbs up if I'm audible. If my voice is coming clear, just give a thumbs up quickly. Meenakshi, maybe just because of a little unstable bandwidth over at your end, internet connection ka kuch problem hoga. Because baki sabko almost sahi awaaz aa rahi hai. Okay. थोड़ा सा आप किसी ऐसे कॉर्नर में बैठे हो रूम में जहां पर आपको बेटर आवाज आए. जस्ट चेंज दैट प्लेस. अच्छा, हाउ मेनी ऑफ यू आर अंडरस्टैंडिंग व्हाट एवर आई एम टीचिंग यू? इफ यू आर अंडरस्टैंडिंग गिव अ थम्स अप और अ क्लैप. इफ यू आर गेटिंग टू अंडरस्टैंड व्हाट आई एम टीचिंग, जस्ट सेंड मी अ डिजिटल थम्स अप. धैर्य, थम्स अप और अ क्लैप. Fine.
धैर्य अभी सोच रहा है, फिर अपना थम्स अप कर देगा ऐसे करके. धैर्य, एम आई ऑडिबल? अंशी, विशेष, एम आई ऑडिबल टू यू? ओके. कोमलप्रीत ऑल्सो गेव अ थम्स अप. हरनूर, कामरा, प्रिया तिवारी, फाइन. अदिति, आई थिंक यू डिडंट अटेंड मेनी ऑफ द क्लासेस इन बिटवीन. यस अदिति, यस, यू डिडंट अटेंड सम ऑफ द क्लासेस आई थिंक यस्टरडे. Everybody has just put a photograph. Start your video. At least once a day, you need to look at my face. And I also want to see your good faces. Smiling faces, so that at least I get to know ki yes, you are understanding the concepts. Nishka, Sarthak, Abhinav Gaba, Mrinalika, Abbas, Harshit, Kanishka, Anam, Jayashri, Arohi, Kunal. The students have not, Nishka. Still, I could not find many of the faces here. आयुष्मान अग्रवाल, अभिनव गाबा, ऑल राइट, सो वी हैव 51 स्टूडेंट्स, दैट्स गुड. अभिनव स्टार्टेड इट, वेरी गुड. जस्ट लेट मी क्विकली टेक द अटेंडेंस. यू पीपल बी रेडी विद योर नोटबुक्स बाय योर साइड, और इन केस इफ यू हैव एनसीईआरटी, कीप दैट एनसीईआरटी. Bring it close to you. Okay. Bring that close to you so that we'll be discussing. Yesterday we studied about different breeds of sheep and how wool is obtained. That also I discussed, taking up as a doubt part. Those who were not able to get ki wool mein scouring kya hai, and then it was ki hum jo bolte hain shearing. Shearing हो गई, scouring हो गई, grading हो गई. So what are all those points? वो सारे के सारे हमने discuss किए थे. Now I'll be taking up those points in just a very quick way, so that I'll get to know किस किस को समझ आया है. And I hope आपने अपनी notebook साथ में रखी हुई है, जहां आपको जो point भी उसमें नहीं समझ आया हुआ, you will be asking me that point. And I can find many of the students who have just joined for the first day. I think Ayushman pehle nahi tha class mein, puri classes mein nahi tha, kuch classes mein I think he was there. Then Abbas bhi shayad beech mein kuch classes mein nahi tha, kuch mein tha, maybe because of some net issues or something. Chalo, it's fine. Let's start with the क्वेश्चन आंसर पार्ट. सबसे पहले क्वेश्चन आंसर, फॉर विच आई एम अलाउइंग यू टू चैट. यू विल बी सेंडिंग मी योर आंसर्स थ्रू द चैट ऑप्शन. ऑल राइट, वन वर्ड आंसर्स एंड यू विल बी सेंडिंग मी द आंसर्स थ्रू द चैट ऑप्शन. एम आई क्लियर? शैल वी स्टार्ट? इफ येस, गिव अ थम्स अप क्विकली. इफ यू वॉन्ट मी टू स्टार्ट, गिव अ थम्स अप. वेरी गुड. ओके, यस. Yes, Rishit is saying yes to everybody. All right. Chalo. Here goes my first question. I'll be saying question two times and quickly you have to give the answer. You won't be saying it, Pradyun, because others will then listen to it. First question is, removing the wool from the body of the sheep with a dead layer of skin is called dash. Very good, very good. Yes, I'm getting correct answers. Dhare, it's not beta shaving, it is shearing.
It's a kind of shaving, but what we name it as, it is named as shearing. S-H-E-A-R-I-N-G. So it was Manya Arora. It was, who was the first who gave me the answer? Manya Arora, then Shreyas, then Abhinav. These three students gave the answer first of all. Dhare has written shaving. Abhinav has written shaving. Abhinav, it would be shearing. Yashika also has written shaving. Shaving is not the correct answer, beta. When the term is asked, the term is shearing. S-H-E-A-R-I-N-G. All right? It would be shearing. Manya Arora has a doubt. Let's ask her. What is her doubt now? Yes, Manya? Ma'am, jaise wo chat mein, there are two options, send to everyone or send to the host. So, ma'am, aapko send kare na privately. हाँ, वहाँ पे privately में तू host कर दो. आपके पास भी नहीं तो सब बच्चों के आने शुरू हो जाएंगे. Right? हाँ, मैं मैंने आपको उसी में भेजा था privately में. आप लोग सारे बच्चे ये कर लो. वहाँ पर जब chat करते हो, तो chat में you get two options ना. वहाँ कर दो reply to host, not to everyone. Mudit Kishore, what is it? Eddie, formidable. Are these the answers? Please, when you are there in the class, be attentive. Okay? Already virtual class hai, isme to waise hi zyada attention chahiye aapka. It's okay. Now you're writing story, so it's okay. But I expect you to be a good boy in the class. Right? Second question now. Achha, when we shear a sheep, theek hai? When we are shearing a sheep, means when we are using razor on the body of sheep, you have to give me your answer in yes or no. Okay? Does it harm the animal? We apply antiseptic on the body in case if it is getting a cut. But is it harming that animal? Some are writing yes, which is a wrong answer, beta. It does not harm the animal. Wo ek alag baat hai. Yes, Manya gave the correct answer, so she's feeling very happy, excited, overjoyed, na? Others are also giving correct answer. Good, Sarthak has said no. Fine. So, the sheep or the animal does not get harmed. Clear? Now, again, one word answer is expected from you. Third question. Five questions in all I'll be asking. Third question. Kunal raised hand. Wait for a second. Kunal. Yes, Kunal. Kunal, tell me, beta, what is the doubt? Ma'am, I have given the first answer. You were first to give the correct answer? Yes. Achha, I didn't name you out, that's why. Sorry. Actually, no, I need to just open that chat and in just one go, I get 30 to 40 answers altogether. Many of you answered it correctly and the wrong one which was there, yes, Mrinalika also given. Chalo, let me tell who were the first three students to give me this answer correctly. Mujhe puri chat peeche dekhni padegi wapas. Ek second ruko. I'll just check. It does not harm. Okay. So it started from Manya Arora, Mudit Kishore, Nishka, Sonarika, Manya Arora again. Twice she gave the answer. उसके बाद आया धैर्य का, फिर आया मेरे पास हर्षित का, विच वॉज अ रॉन्ग आंसर. देन आदर्श, आराध्या, मृणालिका ऑल्सो, कुनाल ऑल्सो हैज गिवन, देन प्रिया ऑल्सो. आराध्या ने भी गलत दिया था बेटा आंसर. आराध्या, इट इज अ नो. आई होप इट्स क्लियर नाउ. अंशदीप ने भी दिया आंसर करेक्ट, वेरी गुड, ही सेड नो ओनली. गुनीव ने येस लिखा था, विच इज अ रॉन्ग आंसर. चलो, नाउ लेट मी मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन बिकॉज वी हैव टू कम्प्लीट द सिल्क पार्ट टुडे. नाउ मूविंग ऑन टू नेक्स्ट पोर्शन. What is the term used for the process in which the sheared wool is washed thoroughly? Washing the sheared wool is called dash. Scouring. Shivam has given Anya, Manya, Shreyas. Scouring, scouring, scouring everywhere. One has written good, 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 very good. Under the chat part, the answers are just like coming. As if it's raining answers for scouring. Good.
One child only in a hurry, I think he or she has written scour. Scouring nahi likha. Theek hai. Many of you have given, almost everybody has given the correct. 42 answers I have got, 43. Scouring only. So Narika is willing to now know ki who was the first one who gave this answer. Let me check the first of three. Wait for a second. This is scouring, scouring, scouring. Scouring was first told by Shivam Yadav, Anya Batra, then Nishka had written sort. Nishka, beta, sorting jo hota na, wo separating hota hai. Theek hai? Sorting jo hota hai, wo separating hota hai. Yahan par jab hum wash karte hai, to usko scouring bolte hai. Then Manya Arora, Shreyas, these were the students who gave these answers. But sabse pehle correct answer aya tha Shivam ka, fir Anya ka, and then third aya tha Manya Arora ka. Uske baad Shreyas also gave the correct one. Right? अभी उसके बाद बहुत सारे बच्चे हैं जिनके सबके करेक्ट, सबने 1153 पे भेजा. मतलब कौन बनेगा करोड़पति होता तो मैं तो कंफ्यूज ही हो जाती, किसको करोड़पति बना दूं. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं अभी, ठीक है? और थोड़ा सा स्लो भेजना प्लीज, नहीं तो मेरे लिए मुश्किल हो जाएगा. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट कौन अनम्यूट हुआ हुआ है जिसकी आवाज आ रही है? चलो कोई बात नहीं. Now next question. ये important वाला question पूछ रही हूँ. Alpaca and llama. कल बताए थे मैंने ये दोनों names. Oh very good, very good. Nishka has given the answer. Anya given the answer. Rishit, good. Arohi, your answer is wrong, beta. Priya's answer is wrong. No, no, no. These are animals I know. But of which breed? I want to know. Breed of the animals known as alpaca and llama. Okay. Who was the first one? I wrote the word scour. Okay, Nishka wrote scour, but anyhow, printing mistake was there in the previous answer. Fine. Chalo, for this, who were the ones who gave the correct answer? Aya, sabse pehle aya. यहां से शुरू हुआ. निष्का गेव द आंसर फर्स्ट ऑफ ऑल कैमल, देन आन्या गेव द आंसर, देन आफ्टर आन्या इट वाज, वन सेकेंड लेट मी चेक कहां चला गया. हाँ, निष्का, आन्या, देन आफ्टर आन्या ऋषित गेव द करेक्ट आंसर. अच्छा, ऋषित ने, ही हैज रिटन शीप. शीप नहीं है बेटा, इसका आंसर आएगा कैमल. Alpaca and llama, they are the breeds of camel. Then Arohi ne silk likha. No, beta, silk nahi hai. Abhinav has given the correct answer, camel. Priya, sheep nahi hota, beta, camel hoga yahan pe. Alpaca and llama, they are the breeds of camel. Yashika, your answer was also wrong here. Dhere? Yes, bache? You want to ask some? Ma'am, yesterday some network problem were there, so I was not able to listen. Can you please tell? These two are the breeds of camels, right? I'll be sending you that particular page, PDF form, so you can go through it. Take care? Okay, ma'am. Okay, one more person has raised hand. Let me check that also. Manya Arora se pehle bhi kiya kisi ne. Achha, Dhare ne kiya tha. Yes, Manya? Ma'am. One second. मैम निष्का और आन्या ने तो क्वेश्चन भी नहीं सुना मैम, क्वेश्चन ही नहीं पता लगा, उन्होंने पहले ही आंसर कर दिया. बेटा बहुत बार ही होता है, आपको पता है कि मैम का दिमाग पढ़ना आसान थोड़ी है. उन्होंने मेरा फटाफट से माइंड रीड कर लिया, उनको पता था अल्पाका और लामा सुनते ही उनको पता चल गया क्वेश्चन क्या होगा. कंफ्यूजन हो रही थी मैम बहुत. कोई बात नहीं, एटलीस्ट सी इफ यू आर गोइंग स्लो बट यू आर गिविंग द करेक्ट आंसर, तो दैट्स द इम्पोर्टेंट थिंग. कई बार होता है ओवर कॉन्फिडेंस में गलत भी हो जाता है. अंतर्यामी कौन लिख के भेज रहा है? चलो नाउ लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट टॉपिक. आज के क्वेश्चंस यहाँ खत्म करते हैं, अब आगे का कराती हूँ. सिल्क, ठीक है? और पूछ लो. सिल्क में से पूछूंगी अभी, ठीक है?
अभी हमने सबसे पहले से ये पढ़ा कि हाँ आर्टिफिशियल और नेचुरल फाइबर्स होंगे, उसमें हमने पढ़ा नेचुरल वाले प्लांट्स एनिमल्स के थे, प्लांट्स के सिक्स में पढ़े, सेवेंथ में वी विल बी स्टडिंग अबाउट दी एनिमल फाइबर्स. एनिमल फाइबर्स में फर्स्ट वन वी डिड वूल, और वूल को ऑब्टेन करने के लिए फ्रॉम द वूल यील्डिंग एनिमल्स, यानी कि जिनकी बॉडी पे बहुत हेयर होते थे, जनरली वो मिलते थे माउंटेन एरियाज में, उनकी बॉडी पे हेयर होते थे, तो फॉर ऑब्टेनिंग वूल फ्रॉम देम देयर वर सर्टेन स्टेप्स. शियरिंग वॉज द फर्स्ट स्टेप, देन इट वॉज स्काउरिंग, देन हम उसकी करके और उसके बाद उसको ड्राई करके फाइबर की फॉर्म में ले आते थे, फिर ट्विस्ट करके स्पिन करते थे, और ट्विस्टिंग से वो यार्न बन जाता है. यार्न बनने के बाद इट इज देन वोवन इनटू फैब्रिक, उसकी या तो निटिंग कर लेते हैं या फिर उसको मशीन से हेल्प, मशीन की हेल्प से उससे हम फैब्रिक पूरा का पूरा फॉर्म कर लेते हैं. एंड जनरली बिकॉज इट इज द बॉडी हेयर, यशिका वेट बेटा लेट मी जस्ट फिनिश अ लिटिल पार्ट, बिकॉज इट इज द बॉडी हेयर, तो हेयर की टेंडेंसी होती है कि उसके अंदर एयर ट्रैप हो जाती है, एयर ट्रैप करने के कारण वो हमारी बॉडी को वार्म रखता है. यस यशिका, एक हाँ जी बेटा, वेट यशिका वेट, अनम्यूट नहीं हो रहा है. हाँ अब बोलो. हम कार्डिंग इज स्पिनिंग. नहीं बेटा, कार्डिंग इज प्रेसिंग, स्ट्रेटनिंग. ठीक है, करके उसकी लेंथ पूरी की पूरी लाना, एंटेंगल्स को निकालना, दैट इज कार्डिंग. आयरनिंग इट्स अ काइंड ऑफ आयरनिंग काइंड ऑफ थिंग, जहां पर बड़े बड़े रोलर होते हैं, उन दो रोलर के बीच में उसको प्रेस करके निकाल देते हैं, तो वो थ्रेड जो होते हैं वो सीधे हो जाते हैं, एंटेंगल्स निकल जाते हैं उसके. ओके, नाउ फॉर वूल यील्डिंग, बाकी के हमने कल कर लिए थे कि कौन कौन सी और ब्रीड है, याक हो गया, कैमल हो गया, ये सब भी जो है हमें वूल गिविंग एनिमल्स में काउंट करते हैं. नाउ फर्दर आई विल टेल यू अबाउट सिल्क. ठीक है, अब सिल्क के लिए पहले बेसिक पार्ट बता देती हूँ, बिकॉज कई बार होता है लेसन बहुत ज्यादा लंबा हो जाता है तो पूरा ही नहीं हो पाता. अरे 12 हो गया. नाउ फॉर सिल्क पार्ट, ध्यान से सुनना, कल सिल्क का मैंने एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बताया था कोकून से रिलेटेड वाला, चैप्टर एंडिंग के साथ साथ. व्हेन वी टॉक अबाउट सिल्क, तो सिल्क हमें मिलता है एनिमल फाइबर बोला जाता है सिल्क को भी. किस लिए बोलते हैं एनिमल फाइबर? यस कुणाल, कुणाल बोलो. वो गलती से हो गया मैम. तुम्हारी गलती से मेरा ब्रेक हो जाता है बार बार. तुम नाउ फाइव पार्टिसिपेंट्स हैव रेज्ड हैंड. एक सेकेंड, शिवम. यस शिवम मैम, बिकॉज इट इज ऑब्टेन्ड बाय द एनिमल. ओके फाइन बच्चे, अब मैं सिल्क वाले में ना क्वेश्चन पूछ नहीं रही हूँ. ठीक है, अभी मुझे 5 मिनट्स दो, सो दैट आई विल एक्सप्लेन यू हाउ वी ऑब्टेन सिल्क, और उसके बाद अपनी क्वेरीज पूछना. लोअर हैंड करो पहले, तो 5 मिनट्स में लेट मी कंप्लीट दैट, उसके बाद ठीक है, उसके बाद आई विल गिव यू टाइम टू आस्क, जस्ट गिव मी 5 मिनट्स. अब व्हेन वी टॉक अबाउट सिल्क, तो सिल्क हमें मिलता है सिल्क मॉथ से. मॉथ का मतलब होता है कीड़ा. ठीक है, जनरली जो कपड़ों में कीड़े वगैरह लग जाते हैं या जो छोटे इंसेक्ट्स कीड़े होते हैं उनको मॉथ बोलते हैं, MOTH, मॉथ. उसमें भी हमारे पास एक मेल मॉथ होता है, एक फीमेल होता है, राइट? मेल मॉथ एंड फीमेल मॉथ. व्हेन द फीमेल मॉथ लेज एग्स, वो बहुत हंड्रेड्स ऑफ नंबर्स में एग ले करती है, हेन वगैरह की तरह एक एग नहीं ले करती, या फिश जिस तरह से होता है, फिश और फ्रॉग्स एग ले करते हैं बहुत सारे, इसी तरीके से जो बटरफ्लाईज और जो मॉथ है, सिल्क मॉथ है, इनके जो एग्स होते हैं दे आर ऑल्सो लेड इन नंबर. इट्स नॉट लाइक कि एक सिंगल एग ले करते हैं. सो दोज एग्स व्हेन दे ले दोज एग करते हैं, या कौन से ट्रीज के ऊपर इनको रियर किया जाता है, रियरिंग मींस उनको कहाँ पाला पोसा जाता है, सो दैट दे गेट प्रॉपर फीड, उनको जनरली हम प्रोवाइड करते हैं मलबरी. डिफरेंट काइंड ऑफ सिल्क होते हैं डिपेंडिंग अपॉन द काइंड ऑफ फाइबर और द फूड दैट द मॉथ इज ईटिंग. सिल्क एक टाइप का नहीं होता है. सिल्क वाला जो सिल्क मॉथ है वो भी मलबरी सिल्क मॉथ भी होता है, टसर सिल्क मॉथ भी होता है. वो उनके डिपेंड करता है कि वो कहाँ जो है फीड कर रहे हैं, कौन सी लीव्स के ऊपर फीड कर रहे हैं. जो अच्छा खाना खाएगा उसके वाला जो सिलाइवा होगा जिससे उसका कोकून बनना है, जो बाद में सिल्क बनेगा, वो ज्यादा बेटर होता है. तो सबसे पहला स्टेप जो होता है कि जब भी हमें सिल्क चाहिए हमें उसके लिए सिल्क मॉथ को रियर करना पड़ता है. मीन्स जैसे ही फीमेल ने एग्स ले करे, उन एग्स को वो बटरफ्लाई जो है, सॉरी जो सिल्क मॉथ है, वो ले करता है मलबरी लीव्स के ऊपर. मलबरी लीव्स के ऊपर वो जो एग्स होते हैं, वो एग्स जब हैच होना स्टार्ट होता है तो उसके अंदर से बहुत छोटा सा कीड़ा निकलता है जिसको हम बोलते हैं लार्वा, राइट? वो लार्वा उस लीफ को खाना शुरू कर देता है.
और धीरे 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 थोड़ा सा बड़ा होना शुरू हो जाता है. अब जैसे वो बड़ा होता है उसकी भूख बढ़ जाती है. लाइक वी पीपल व्हेन वी ग्रो तो हमारे को ज्यादा भूख लगने लगती है. सेम वे द सिल्क मॉथ व्हेन इट ईट्स दैट लीव्स वो ग्रो करना शुरू करता है साइज में. एक पर्टिकुलर साइज पे आके जब उसका साइज बड़ा हो जाता है तो देन वी कॉल दैट लार्वा एज कैटरपिलर. ठीक है, छोटा सबसे पहले एग्स ले हुए, एग्स में से जो निकला उसको हमने बोला लार्वा, जो बहुत छोटा सा कीड़ा था. जब वो थोड़ा सा खा के बड़ा हो गया तब उसको हमने बोल दिया कैटरपिलर. ठीक है, सो द ग्रोन लार्वा और लार्वा विच हैज ग्रोन टू सम एक्सटेंट दैट इज कॉल्ड एज कैटरपिलर. अब कैटरपिलर क्या करता है, उसको तो भूख बहुत लगती है तो वो बहुत ज्यादा खाता है. मगर जब वो बहुत खाता है तो उसका सलाइवा भी प्रोड्यूस होता है. वो अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए एक अपनी पूरी की पूरी फाइन. अभिनव, निष्ठा, आयुष्मान का भी डाउट लेती हूँ, एक सेकेंड. कनिष्का, नो थम्स अप. आरुष, मानवी, मुदित, मान्या, सोनारिका, विशेष, वासु, कोमलप्रीत, कनिष्का ने भी हैंड रेज किया. हर्षित, यस हर्षित, गलती हो गया था. गलती तुम्हारी जिस दिन स्कूल आओगे ना तब मैं सारी निकाल दूंगी, गलतियां बहुत होती हैं. और किसी से गलती से हुआ हैंड रेज? मान्या से भी शायद गलती से ही हुआ है. अब मैं देखूंगी नहीं क्योंकि तुम लोग बहुत गलती करते हो. विशेष, क्या चल रहा है ये? ओके, सो आई होप दिस इज क्लियर. अभी फिर टू पार्टिसिपेंट्स रेज हैंड. आज भी सिल्क पूरा नहीं हो पाएगा. चलो देखते हैं कौन है ये दो. मिष्ठा, मैम नॉट इंटरेस्टेड. नॉट इंटरेस्टेड. यू अंडरस्टूड? ओके. देन मान्या, मैम आई हैव नॉट अंडरस्टूड द कोकून पार्ट. सी क्या होता है बेटा, आप जो कैटरपिलर है वो अपने अराउंड अपने हेड को, जब वो आगे आगे मूव करता है ना, वो अपनी बॉडी के अराउंड ही मूव करता है, आगे से पीछे को जाता है, जैसे एट की शेप बनती है. आप ये सोचो आपकी फिंगर जो है वो कैटरपिलर है और वो फिंगर आप अगर फ्लोर के ऊपर मूव करोगे एट शेप में, तो उसी तरीके से एट शेप में वो कैटरपिलर मूव करता जाता है. और जब वो मूव करता है वो अपना सलाइवा वहां छोड़ता जाता है. तो जो वो सलाइवा, जब अब मूव तो अपने अराउंड ही कर रहा है, अपने अराउंड को पूरा अपना हेड करते करते अपनी एक कवरिंग बना लेता है बाहर. अंडरस्टूड? तो वो कवर जो होता है वो हार्ड हो जाता है जैसे ही एयर के कॉन्टेक्ट में आता है. और एयर के कॉन्टेक्ट में आने के बाद क्या होता है, वो हार्ड होके जो स्ट्रक्चर बनता है उस स्ट्रक्चर को वी कॉल एज कुकून. नाउ इट्स क्लियर? यस मैम. फाइन. ओके, नाउ टेकिंग अप द नेक्स्ट पार्ट. अब जब कुकून बन गया तो क्या होगा? कुकून बनने के बाद उसके अंदर कैटरपिलर ग्रो करता रहता है. अब सोचो एक कुकून उसने बनाया इतना, ठीक, अब वो उसके अंदर बढ़ता जा रहा है बढ़ता जा रहा है, तो एक टाइम आएगा जब वो उसको क्रैक करके निकल जाएगा. वो तो हो गया एक्चुअली उसकी ग्रोथ जो नेचुरल वे में होती है. अगर वो क्रैक करके निकल गया तो होगा क्या कि जो कुकून टूटा हुआ होगा उसको अगर हम बॉइलिंग वाटर में डालेंगे तो वो एक तरह से ऐसा हो गया कि आपने बहुत सारा धागा इकट्ठा किया था और उस पर एक जगह से कट लगा दिया, तो वो धागे के पीसेस मिलेंगे आपको, एक पूरा थ्रेड नहीं मिलेगा. तो इसलिए क्या किया जाता है, जो पूरे कुकून्स होते हैं उन कुकून्स में से कुछ कोकून्स को अलग कर दिया जाता है. जो देखने में बहुत हेल्दी कोकून्स लगते हैं उनको क्या करते हैं, जो रियर कर रहे होते हैं ये एनिमल्स को, इनको सिल्क मॉथ को, वो लोग उन कोकून्स को निकाल के अलग कर देते हैं. और अलग करने के बाद जो थोड़े बाकी के बच जाते हैं उनके पास, वो बाकी सारों को उबलते हुए पानी में डाल देते हैं बॉइलिंग वाटर में. और फिर ग्लव्स वगैरह डाल के उसको हिलाते हैं पूरा, तो जितना भी वो उसके अंदर स्टिकी सब्सटेंस होता है उसका, जो सलाइवा के कारण स्टिकी था सारा, वो सब्सटेंस उसका खुलना शुरू हो जाता है और वो एक सिंगल थ्रेड की तरीके से पूरा थ्रेड अलग हो जाता है. जो कोकून्स हमने बॉइलिंग वाटर में डाले
ऑब्वियस है, बॉइलिंग वाटर में डालने पे क्या होगा, उसके अंदर का कैटरपिलर तो मर गया। और अगर हम सारे के सारे कोकून्स डाल देते तो एक टाइम ऐसा आएगा कि हमारे पास आगे सिल्क मॉथ बचेंगे ही नहीं, तो सिल्क प्रोड्यूस किससे करवाएंगे हम? सो दैट उनकी स्पीशीज खत्म ना हो जाए, वो एंडेंजर्ड ना हो जाए, हम कुछ हेल्दी कोकून्स को पहले ही सेपरेट कर लेते हैं, जिनको नेचुरली ग्रो करने के लिए छोड़ दिया जाता है, कि वो जैसे ही बढ़ते हैं वो सिल्क को तोड़ के, कोकून को तोड़ के उसमें से बाहर आ जाते हैं, और जो बाकी के हैं वो हमने डाल दिए बॉइलिंग वाटर में, और बॉइलिंग वाटर में से उसका स्टिकी सारा सब्सटेंस उसको रिमूव करके अनवाइंड कर लिया जाता है। अनवाइंड करने का मतलब उससे एक सीधा धागा निकाल लिया जाता है, और उस धागे को क्या करते हैं, फिर उसकी रीलिंग कर देते हैं, रील बना देते हैं, थ्रेड बनते हैं ना, उसके साथ रील बना देते हैं। आई होप इट इज क्लियर टू एवरीबडी, सबको समझ आ गया? थम्स अप चाहिए, थम्स अप जल्दी से अगर समझ आया तो। गुड, मिष्टा ने कौन सा डायग्राम लगा रखा है पिक्चर पे? ऑल राइट, कुणाल यू हैव नॉट अंडरस्टूड, Aditi has understood. Ayushman, if you have understood, give a thumbs up. Abhinav, Nishka, Manvi, Anam, Anya Batra raised hand. Let me ask Anya. Yes, Anya. Unmute नहीं हो रहा। आने अपनी वाली साइड से अनम्यूट करो बेटा, इधर से हो नहीं रहा, आई एम डूइंग इट, नहीं हो रहा। आई नो बट आने आई एम नॉट एबल टू अनम्यूट यू, पता नहीं यहाँ पर क्यों ऐसा आ रहा है। Yes, Anya, you are unmuted. Unmute करो बेटा, अपनी साइड से unmute करो। Wait, अब बोलो। हम जो वो कोकून से बाहर प्रोड्यूस नहीं करते, वो कोकून से जब and when they mate, then they produce eggs. Then the female lays eggs, right? Understood? यहाँ पर भी क्या होता है, सिल्क के केस में भी there are occupational hazards. अब जो लोग सिल्क इंडस्ट्री में काम करते हैं उनको हर बार क्या करना है, उनको बॉइलिंग वाटर में से कोकून को डालना है, निकालना है, तो उनके हाथों पे ब्लिस्टर्स हो जाते हैं, पूरे पूरे मोटे मोटे से फोड़े से हो जाते हैं गर्म पानी में हाथ डालने के कारण। एंड अदर थिंग, उनको स्किन प्रॉब्लम्स भी बहुत सारी हो जाती है। और एक पार्ट की बिकॉज उनको बार बार बेंड करके नीचे झुक के निकालना होता है, तो उनकी बैक में भी बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स होने लगती है, उनकी बैक एक बहुत ज्यादा रहती है। सो दीज आर सम ऑफ द प्रॉब्लम्स, ऑक्यूपेशनल हैजार्ड्स बेसिकली फॉर द पीपल हु वर्क इन सिल्क इंडस्ट्री। तो उनको क्या होगा, जो वर्कर्स हमारे सिल्क फाइबर्स को भी अलग करते हैं उनको भी रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स हो जाते हैं कई बार, क्योंकि वहां पर जब वो ट्रीट कर रहे होते हैं तो उसको कोकून्स को जब हीट कर रहे होते हैं तो उसके अंदर से उसका स्टिकीनेस निकालने के लिए कुछ मटेरियल्स जो है वो पानी के साथ डाले जाते हैं। कई लोगों को देखा ना, उसके थ्रू कोई चीज हमारे नेजल पैसेज में जाती है, तो दैट ऑल्सो कैन कॉज एलर्जी, बिकॉज ऑफ विच The people who work in silk industry may also suffer from respiratory disorders or from skin disorders. Unko skin allergies bhi ho sakti hai, backache bhi hota hai, unki eyesight bhi weak ho jati hai, aur unko respiration related problems bhi reh sakte hai. Understood? Anya, is it clear? Okay, Yashika has said fine. All right. So this was about today's lesson about silk part, and for silk portion I will be sending you the notes, okay? Just for reading purpose I am putting you all on unmute so that we can just interact. Aur mujhe abhi homework sab bachcho ka nahi mila hai, mujhe abhi from your end you can खराब हो रहा है। मुझे भी नहीं लग रहा तेरी।
शिवाली मैम नाई मनीषा क्रेडिट फैसिलिटीज वेट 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 Which banking let me cover all the 4 points. The industry sector. There were Now Manishtha, wait. Yes, Manishtha, now you speak. Manishtha, beta, I have unmuted you. Ab bolo. Let me ask Mansha then. Yes, Mansha. Yes, ma'am. Ma'am, I have told you that ma'am, my email is not working. तो मैम मेरे भाई ने मेरी ईमेल आईडी बना दी है तो मैम मैं अब आपको ईमेल कर दूंगी मंडे को भेज दोगे आप मुझे ठीक है ओके मैम फॉर नाउ आई विल जस्ट टेल यू मेरे को किस किस का होमवर्क मिल गया है आई हैव गॉट इट फॉर आराध्या आरोही धैर्य अग्रवाल ऋषित कुणाल मनिष्ठा मुदित देन निष्का देन प्रद्युन शिवेन यशिका कोमलप्रीत एंड तृप्ति एंड फ्रॉम द अदर सेक्शन आई हैव गॉट इट फॉर अन्या भावेश मानव मंजोत मानवी मान्या अरोड़ा मान्या शुक्ला देन मानवी अग्रवाल देन मृणालिका नितिका प्रिया श्रेयस सोनारिका वंशिका फॉर दीज ऑल आई हैव गॉट द वर्क एंड वन मोर इम्पोर्टेंट पॉइंट विच आई वॉन्ट टू टेल यू पीपल ऑल लाइक यू नो दैट हियर आई एम टेकिंग बोथ द सेक्शंस टूगेदर राइट Here I'm taking both sections together, but once when the school will reopen, I will be taking one section of yours, that is 7th A. And 7th B, mein Rajat sir will be parallelly taking. Is tu bahut khush ho gayi? Huh? Feeling happy? Koi baat nahi. Even the other students, they are also feeling good. So 7th B, mein Rajat sir will be taking your science part. All right? But Zoom classes, mein because we are taking, we have clubbed up the classes together. So for that reason, single teacher is taking up. Baki subjects mein bhi aisa hi hoga, beta. It's not possible ki jo teacher aapki Zoom class le raha hai, ki wahi 100% aapka baad mein bhi classes continue karega. Theek hai? So jo bhi abhi aadhe aadhe sections karke divide kiya hua hai. To kuch abhi A section le rahe hai, kuch baad mein. And for some reason, yes. Yes, yes. Shikha, tell me, bache. Ma'am, Bolo ma'am, the notes you have sent of PDF of this chapter that we have to note in the notebook. Notes nahi likhne beta. Aapko notebook mein sirf maine jo handwritten wala part bheja tha, 2 pages. Bas wo. Ma'am, yes, ma'am, we have to write in separate notebook or I have make parts. Same notebook. वन साइंस नोटबुक उसी में तीनों पार्ट्स जाएंगे आप बस ऊपर चैप्टर मेंशन करते हो वहीं पे ब्रैकेट में लिख देना बायो ब्रैकेट में केमिस्ट्री ठीक है सिंगल नोटबुक पे कंटिन्यू करेंगे नो 3 सेपरेट नोट अभी नहीं मैम मैम आई नीड टू आस्क दैट आई हैव टू डू दिस इन साइंस नोटबुक और आई कैन डू इन माय और इन माय दैट नोटबुक आई हैव मेड पार्ट्स I have separated the notebooks. If you have made a separate science notebook, so then in science notebook only. आपने अपनी science notebook बना ली है? Ma'am, no. अभी science की बनाई नहीं है? No, ma'am. Okay, actually, अगर आप लोगों के पास notebook है ना बेटा, तो वो science का काम science की notebook में कर लो. Interleaf वाली है तो उसमें कर लो. नहीं है, नहीं है तो सुनो, नहीं है तो कोई भी जो general notebook आती है ना, 2 lines वाली. उसमें कर लो और डायग्राम्स के लिए आप A4 शीट के ऊपर छोटा पेज हाफ A4 शीट कट करना उस पे डायग्राम बना के जहां हमने डायग्राम बनाना है आप उस लेफ्ट साइड के पेज पे उसको पेस्ट कर देना शीट को ठीक है अंडरस्टूड
बिकॉज ये जो मैं जो नोटबुक वर्क दे रही हूँ ना, जो क्वेश्चन आंसर्स, वो आपको फेयर वर्क ही मिल रहा है पूरा, वो आपका फेयर नोटबुक वर्क. और अगर जो नोट्स भेज रही हूँ पीडीएफ, दैट इज फॉर योर रीडिंग पर्पस. ऑल राइट, ओके मैम. चलो, एनी अदर पर्सन? यस मैम. 1, 3, 5, 5 minus 2, 1, 2. आरोही, मैम. यस आरोही मैम, दैट डायग्राम पार्ट मैम, जो आपने दो पेजेस का हमें होमवर्क दिया था और उसमें जो डायग्राम थे मैम, हमें वो अलग से A4 शीट में करके पेस्ट करना है नोटबुक में. अगर आपकी नोटबुक जो है डबल साइडेड लाइनिंग वाली है तो आप A4 पे बना के पेस्ट कर लो, नहीं भी करना A4 पे तो उसी नोटबुक में एक साइड पे बना दो, एक पेज पे. ठीक है, ओके मैम. मान्या अरोड़ा. यस मैम. मैम आई वांटेड टू नो, मान्या डू यू वांट टू आस्क समथिंग? यस मैम. मैम क्या कहते हैं, जब आप नेम ले रहे थे कि किस किस का होमवर्क मिला है, मैम एक्चुअली तब नेटवर्क प्रॉब्लम हो गई थी, तो मैम आपने मेरा नेम लिया. सो दैट वाज ऑल फॉर टुडे. नाउ आई विल बी सेंडिंग यू जस्ट द चैप्टर रीडिंग पार्ट ओनली, फॉर टुडे आई विल बी सेंडिंग यू द रीडिंग पोर्शन. ठीक है, ओके, टेक केयर, सी यू ऑल, बाय बाय. मैम एक्चुअली आई वाज आस्किंग समथिंग यू मैम, हम आपने सुनाई नहीं बात और कट कर दी बीच में. चाचू.